In 100 meters, slight right onto Allahabad Road, Alapibog flyover. Slight right onto Allahabad Road, Alapibog flyover. Continue on Allahabad Road for 800 meters. इसे दे भले जौन है बहुत दिन बाद है दे का मेरा आरु थमार का तो नहीं खून तेल है दरे कर के तो रटत रह जा रात में बता तो गोली भले दे दे लेकिन छुए तो करता ही नहीं का करवा भैया अब वहाँ थे बाहर छुए तो बहुत ना ठीक हुआ जब रोटी ना छुए हाथे से तो बाहर कैसे छुए हाइजेनिक हो जाते विदेशी भी पहले जब नहीं रहे थे ना हाथ से खाए ना दे दिल्ली वाली होटल वहाँ सब मिले गए रहे गुलगुला बना के लेकर रहे हाथे से खाए ले रहे तो बिगड़ गए ओ भैया पोटिया तेज से In 300 meters, slight right onto National Highway 30, National Highway 330. नहीं हो पाएगा भाई अभी ये इलाहाबाद पार कर देते हैं तब तक थोड़ा थामो यार हाँ सांस अंदर खींचो हाँ ये इलाहाबाद पार करके आपको पोटी करवा देते हैं Slight right onto National Highway 30, National Highway 330. है यही इलाहाबाद है यहाँ कौन कौन है अच्छा वो थोबे करेंगे ना लड़की थोबे करे ना मेरे बड़े पापा In 400 meters, at the roundabout, take the first exit and stay on National Highway 30, National Highway 330. हाँ तुमको तो याद है यार जहाँ हम लोग हैं वो जहाँ हम लोग जा रहे हैं उसके पीछे बड़े पापा हाँ बड़े पापा यहाँ रहते यही है बड़े पापा हाँ यार अच्छा सिर्फ गैस आई है पोटी आई है अच्छा चलो अभी देखते हैं अगर व्यवस्था रहेगी तो कहीं करवाते हैं बेटा व्यवस्था रहेगा भाई Exit the roundabout onto National Highway 30. पेट्रोल पंप है यहाँ पेट्रोल पंप नहीं है हाँ हाँ अच्छा यहाँ पे तेल नहीं है हाँ यहाँ पे तेल नहीं है पापा अच्छा हाँ अरे पेट्रोल पंप पे रहा है नहीं यहाँ लैट्रिन की व्यवस्था नहीं है अब हाथ In 600 meters, at the roundabout, continue straight to stay on National Highway 30, National Highway 330. जाए उनको ऊपर दे